जरत यूसुफ आपको जब मिस्र के बाजारों में बेचा जा रहा था आपकी जब बोली लगाई जा रही थी तो सब खरीदने आ गए बीच में एक बूढ़ी अम्मा थी बिल्कुल सी कुछ भी नहीं था उसके पास वो आके लाइन में लग गई सब अपने अपना दाम बता रहे थे पैसा मौजूद था किसी ने उसको देखा उस बुढ़िया को पूछने लगे बूढ़ी अम्मा यूसुफ अलैहिस्सलाम का बोली लग रही है उनकी कीमत लग रही है सब इतना बड़े बड़े ताजे राय तू क्यों आ गई है बीच में तेरे पास इतना क्या है कि तू यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीद सके वो कहने लगे मैं मानती हूं मेरे पास कुछ नहीं है मैं मानती हूं इस बात पर कि मेरी इतना ताकत नहीं है कि मैं यूसुफ अलीम को खरीद सकूं लेकिन कयामत वाले दिन उन बंदों में नाम तो आएगा ना जो यूसुफ असलाम को खरीदने आए थे मानती हूं मेरी ताकत नहीं है लेकिन नाम तो आ जाएगा बेनी इसी तरह हमारा ईमान होना चाहिए और अकीदा होना चाहिए मानते हैं हमारी इतना ताकत नहीं है कि हम उसका गरेबान पकड़ सकें या उसका सर तन से जुदा कर सकें लेकिन हम मुजम्मत करके उन लोगों के सफों में तो आ सकते हैं जो कुर मजीद की हिफाजत कर रहे हैं कयामत वाले दिन हम इतना कहने जितना तो होंगे ना कि बारी ताला जितना हमारी ताकत ही हम बोले थे जितना हमसे हो सकता था हमने किया और सबसे पहले शुरुआत अपने घर से करें सबसे पहले शुरुआत अपनी दुकान से करें अपने मोहल्ला से करें अपने शहर से करें यहां पर जो कुरान मजिद की बेहरमती हो रही है उसको रोकें सबसे पहले शुरू अपने घर से होना और हम डर जाते हैं हम कहते हैं यार अगर हम हम अगर इस्लाम के नाम पर खड़े होंगे अगर हम कुरान मजीद के लिए आवाज उठाएंगे दीन इस्लाम के लिए आवाज उठाएंगे तो हमारा होगा क्या हम अगर किसी मुल्क के साथ अगर बाइकॉट करते हैं तो हमारी मीषत तबाह हो जाएगी बची क्या है तुमने जिस मीषत का वावेला किया वो मईत बची कहां है किधर है मीशत बताएं मुझे क्या इस मीष्यत का रोना रो रहे हो आज एक गरीब जो है वो भूख की वजह से खुदकुशियां कर रहे हैं इस मीषत का रोना रो रहे हो और तुम कह रहे हो कि हम अगर उनके साथ बाइकॉट करेंगे तो हमारी हमारी मीशत तबाह हो जाएगी हमारे उनके साथ मामला है लेन देन है वो कहाँ जाएंगे मुल्क नहीं चलता ये सियासत है अगर उनके साथ मामला नहीं रखेंगे तो किस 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 मीशत की बात करते हो जहां पर रब तला यह फरमाता है अगर मेरे जिक्र से मुंह मोड़ोगे मैं तुम्हारी मीशत तबाह बर्बाद कर दूंगा मैं तुम्हारी मईत तंग कर दूंगा आज वही मामला नहीं हुआ हमारे साथ और चलो गैर मुस्लिमों के पीछे और कुराने मजीद को पीठ पीछे डालो और कुरान मजीद की तालीमत को भुलाओ आगे फिर मजीद हशर देखना कि होता क्या है हमारे साथ आज हमारे घरों में फ्री ट्यूशन खुले हुए हैं गैर मुस्लिमों के नाम के चैनल चल रहे हैं हमारे बच्चे उससे ट्यूशन ले रहे हैं सीख रहे हैं उनको ये नहीं पता कि कुरान मजीद क्या तालीम दे रहा है हम उनको क्या कहें हमें खुद नहीं पता क्या कभी हम में से किसी ने यह कोशिश की है कि यार कुरान मजीद जो हमारे पास मौजूद है जी हमारे नबी अली सलात वाम का मुंह बोलता मोजा है जो कयामत तक बाकी रहेगा कभी हमने कोशिश की कि यार इसका तर्जमा तो बढ़े ये कहता क्या है नहीं बस कुरान मजीद को हमने खोलना तब है जब किसी की जान निकल रही हो हमने कुरान मजीद को खोलना तब है जब किसी के कुल चलीसवें पे हम गए हुए हों या कुरान मजीद को हमने उठाना तब है जब हमने कसम उठानी हो वगरना हम कुरान मजीद को हाथ तक नहीं लगा